بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمطيعين والنار للملحدين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين شفيع المذنبين نبينا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين لا سيما بقية الله في الأرضين روح له الفداء وأرواح العالمين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من حين عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الإمام محمد الباقر عليه الصلاة والسلام بني الإسلام على خمس الصلاة والزكاة والصوم والحج والولاية ولم ينادى بشيء كما نودي بالولاية صلوات پردے محمد و آل خداوند متعال کا نہایت شکر گزار ہوں کہ اس نے ایک مرتبہ پھر ہم سب کو یہ توفیق عنایت کی کہ اس کا اور اس کے پاک بندوں کا ذکر بجا لا سکیں۔ ایک مرتبہ پھر اپنا تعلق، اپنا ارتباط اپنے آقا و مولا سے جوڑ سکیں۔ خدا کی بارگاہ میں دعا ہے ہم سب کو خلوص عنایت فرمائے، ہمارے آقا و مولا کے ظہور میں تعجیل فرمائے، ہمیں ان کے انصار و اعوان میں شمار فرمائے، ہمیں آقا کی رؤیت، ان کی زیارت، ان کی خدمت، ان کی دعا، ان کی رضا عنایت فرمائے۔ مولا کے دل مقدس کو ہم سے راضی و خوشنود قرار دے۔ ہم سب کو خداوند متعال حج و عمرہ و زیارت کا شرف عنایت فرمائے، ہمیں ہماری نسلوں میں تا قیامت اپنی اور اہل بیت علیہ السلام کی معرفت، محبت اور ولایت اور ذکر عنایت فرمائے۔ ہم سب کو مادی و معنوی رزق حلال واسع عنایت فرمائے۔ ہم سب کو جسمانی اور روحانی بیماریوں سے شفاء کامل و عاجل عنایت فرمائے۔ تمام مومنین کو جو بیمار ہیں، خصوصاً جن لوگوں کو آپ لوگ جانتے ہیں، جنہیں میں جانتا ہوں، جنہوں نے التماس دعا کے لیے کہا، خدا سب کی حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، سب کو شفاء کامل و عاجل عنایت فرمائے۔ خدا مظلوموں کی نصرت فرما، افغانستان میں مظلوم، یمن میں، فلسطین میں، کہیں پر بھی مظلوم بستے ہوں، خدایا نصرت فرما، ظالموں کا قلع قمع فرما۔ وہ دعائیں جو مومنین کے دلوں میں ہیں جن کی ترجمانی نہیں کر سکا ہوں، خدا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ سب مل کے ایک مرتبہ درود پڑھ دیں، محمد اللہ درود پڑھتے وقت بہرحال ضروری نہیں ہے کہ بہت اونچی آواز سے درود پڑھا جائے کہ ساتھ والا جو ہے فرض کریں اس کے کانوں میں مثلا اگر تکلیف ہے یا بہرحال تو اسے میں اذیت کروں، نہیں۔ حقیقت میں درود پڑھتے وقت یہ ہونا چاہیے کہ جس وقت درود پڑھ رہا ہوں اس وقت توجہ اہل بیت کی طرف ہو، توجہ اللہ تعالیٰ کی طرف ہو۔ اگر میں آپ لوگوں سے کہوں کہ بڑی اونچی آواز سے درود پڑھیں تو ضروری نہیں ہے کہ اونچی آواز سے درود پڑھیں، اصل تب ہے یہی جو نارمل آواز ہے اس میں پڑھ رہے ہیں، کیسا خوبصورت لگتا ہے اکٹھے سب مل کے پڑھ رہے ہوتے ہیں، بہت عظیم عبادت ہے۔ صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر کبھی میں کہوں کہ اونچی آواز سے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی بھی چیخے، ہاں جس وقت پڑھ رہے ہوں اس وقت گدا کی حیثیت سے خدا کے سامنے کھڑے ہو جائیں، اللہم خدایا مجھے دے دے، کیا دے دے، کیا مانگ رہا ہوں، صلی علی محمد و آل محمد، محبت سے پڑھیں، عشق کی کیفیت ہو دل میں، ایک توجہ ہو اہل بیت کی طرف، اور کہہ رہے ہیں خدایا ان کا بڑا احسان ہے، میری طرف سے یہ درود ہی ہو سکتا ہے، محبت میں پڑھیں۔ انسان کی روح کو بدلنے میں یہ درود بہت اہم ہے،
आयतुल्ला बहजत की तरफ मंसूब है, उन्होंने फरमाया अगर मोहब्बत से पढ़ा जाए, अगर मैं ऐसे ही पढ़ता रहूं और तवज्जो ना हूं तो वो असर नहीं होगा। बहरहाल हर काम में मोहब्बत शामिल है। एक दुरूद पढ़ दे, मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम, इसी तरह से ये जो ज़ियारत निकलेगी, आगा साहब भी कह रहे थे, आप लोग मेरे से बेहतर जानते हैं कि ये किस चीज़ की, क्यों हम ज़ियारत निकालते हैं। असल में ये जब गठरी निकलेगी हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम के नाम की, उनसे मंसूब, आप एक मरतबा उसे सिर्फ देखेंगे और आपकी तवज्जो हो जाएगी करबला में क्या हो गया। आप अलम बनाते हैं तो क्या करते हैं, अलम पे एक छोटी सी मशकीज़ा भी लगाते हैं, मशकीज़े में तीर भी लगाते हैं, अलम के ऊपर एक पंजा भी लगाते हैं। सारी की सारी चीज़ें क्यों होती हैं, मुझे इस तरह से समझ में आता है कि इसलिए होती हैं कि मेरी तवज्जो जहन फौरन हजरत अब्बास की तरफ चला जाए। हाँ, मेरा मौला बाजू कट गया था, पंजा बना हुआ है, वो याद दिलाएगा उनके बाजू की, मश्क लगी हुई है और उसमें तीर लगा हुआ है, वो याद दिलाएगा हाय पानी बह गया था। कोई मसाइब पढ़ रहा हो या ना पढ़ रहा हो, मेरी तवज्जो उन मसाइब की तरफ। आप जुलजना लेके आते हैं, जुलजना के ऊपर चादर होती है, उसके ऊपर खून के छींटे, खून के तो नहीं, रंग के होते हैं बाहर हाल, वो क्यों तीर लगाए जाते हैं, क्यों? आप अपने आप को याद दिला रहे होते हैं कि तीरों की बरसात थी, हुसैन जुलजना पर थे, यही कर रहे होते हैं। तो क्या करना चाहते हैं, हकीकत में दिल को इमाम हुसैन से वसल कर रहे होते हैं, हकीकत में दिल होता है जो उनकी याद में मुब्तला हो जाता है। इसीलिए आगा दुरुस्त फरमा रहे थे कि जब इस तरह से इस शबीह ज़ियारत को निकाला जाए, कोशिश करें दिल मुतवज्जे हो हज़रत कासिम की तरफ, दिल मुतवज्जे हो हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की तरफ। आप किसी को अगर तकलीफ़ दे के जा रहे हैं या उसी से लटक रहे हैं, जिन लोगों ने उठाया वह आप लोगों की खिदमत कर रहे हैं, अगर आप उन्हें जहमत का बायस उनके लिए बन रहे हैं या धक्का दे रहे हैं किसी को, वाकई सोच के बतलाइए इमाम हुसैन राज़ी हैं उनके अज़ादार को धक्का दिया जाए, तकलीफ हो खुसूसन बूढ़ों को या बच्चों को, नहीं। दिल जोड़ने की कोशिश करें, जिस्म नहीं, जिस्म जोड़ें अगर किसी को अजियत ना हो रही हो या मसलन यही कैफियत ना हो कोरोना वाली। बहुत एहतियात कीजिए अपनी, बहुत एहतियात कीजिए। हम में से हर शख्स अहम है, जो भी दोस्त मास्क नहीं पहन रहा है, मेरी दरख्वास्त है, बाकी दोस्त तो कहते ही रहते हैं, मैं भी दरख्वास्त कर रहा हूँ, कोशिश कर लिया करें मास्क पहन लें, खुदा को अच्छा लगेगा इंशाल्लाह। एक दुरूद पढ़ दें, मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम, खूब। हमारी हैसियत है ही अब्द वाली, हमने सिर्फ उसका काम, उसका कहा सुनना है। शरई मसूलियत है अगर मेरी वजह से जानबूझ कर, अलबत्ता, या मैं एहतियात ना करूं तो किसी को मेरी वजह से बीमारी लगे। बहरहाल, तो एक शख्स को देखा इमाम मूसा काजिम अलैहिस्सलाम ने, एक शख्स के घर के बाहर, घर के बाहर से गुजर रहे थे, घर में से गाने बजाने की आवाजें आ रही थी, घर के करीब से गुजर रहे थे, कनीज बाहर आई किसी काम से, तो एक मर्तबा मौला ने रोक लिया। मौला ने कहा, इस घर का मालिक गुलाम है या आजाद है, अब्द है या आजाद है? भाई, वो घर का मालिक है, घर में गाना बजाना हो रहा है, वाजे है कि वो गुलाम नहीं होगा, अब्द नहीं होगा। उस खातून ने क्या कहा कनीज ने, उसने कहा नहीं मौला, आजाद है। मौला ने कहा हाँ, जब ही ऐसी कोई इबारत कही और चले गए। ये खातून कनीज ये कुछ देर से वापस घर में आई तो मालिक ने पूछा, आका ने पूछा क्या हुआ, देर से क्यों आई? कहा कोई शख्स बाहर से गुजर रहा था, मुझसे पूछा इस घर का मालिक अब्द है या आजाद है, मैंने कहा आजाद है, उसने ये सुनना था, नंगे पांव दौड़ना शुरू कर दिया, मौला की खिदमत में पहुंचा, मौला मैं आजाद नहीं हूं, खुदा का अब्द हूं। तौबा की, तौबा की फौरन, यानी ये कि मौला मैं ऐसे नहीं हूं कि मेरे पास, मेरे ऊपर किसी की वो ही नहीं है, हुक्मरानी ही नहीं, नहीं, उसकी हुक्मरानी है, मैं अब्द हूं, वो आका है। हाँ, जो आजाद है, हाँ, फिर वो जो मर्जी करता फिरे, फिर उसे कोई रोक टोक नहीं होगी। एक दुरूद पढ़ दें, मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम,
इंसान की जो भी फजाइल हो सकते हैं, तसव्वुर किए जा सकते हैं, या अहले बैत अलैहिस्सलाम के भी, मुझे नहीं मालूम है कि अब्द होने से बड़ा कोई मंजिलत हो। मुझे नहीं मालूम है कोई मर्तबा, कोई दर्जा उबूदियत से बड़ा मेरे इल्म में नहीं है। दलील क्या है? दलील यह है कि जो बहुत बड़ी फजीलत खुदावंद मुताल ने जिसको अजीब अल्फाज में कुरान में याद किया है, वो है मेराज का वाकया। मेराज पे खुदावंद मुताल अपने हबीब को ले गया मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा, मस्जिद अक्सा से सिदरतुल मुंतहा तक। खुदा ने यहां जब कहा ना कि मैं अपने बंदे को ले गया हूं, वहां ये नहीं कहा कि सुबहानल्लजी असरा बिर रसूल ही, मैं उसे ले गया जिसे मैंने रिसालत का मर्तबा दिया है। सुबहानल्लजी असरा बिन नबी ही, मैं उसे ले गया जिसे नबूवत दिया। नहीं, खुदा ने कहा सुबहानल्लजी असरा बिन अब्दी ही, मैं अपने अब्द को ले गया हूं। जितनी बड़ी फजीलत थी वो साहिब फजीलत को उतने ही बड़े लकब से याद कर लिया। कहा ये कोई मामूली शख्स नहीं है, ये अब्द है, अब्द अबूदियत के। और उलमा जानते हैं या फजला जानते हैं कि यहां पर अब्दहू होना भी एक नहायत बुलंद मकाम है, अब्दुल्लाह होना एक और मकाम है, अब्दहू होना एक और मकाम है कि जो बहुत ही बुलंद बाला मकाम है। एक दुरूद पढ़ दें, मोहम्मद वाले मोहम्मद, हमने जितनी गुफ्तगू की उसमें कोशिश ये थी कि तौहीद और अहले बैत अलैहिस्सलाम के मुतालिक मारिफत इकट्ठी किसी ना किसी तरह साथ साथ चलती जाए। देखिए इस आयत में खुदा ने तौहीद रखी है। तौहीद कहां है यहां पे? सुभानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा। तो हमारे दादा मोहतरम फरमाते थे कि उन्होंने तकरीर करनी थी तो इश्तिहार लगा हुआ था। उन्होंने फरमाया आप लोगों ने इश्तिहार देखा होगा तो आपके जहन में मेराज का किस्सा आ गया होगा। मेराज का किस्सा क्या आया होगा कि हुजूर को खुदावंद मुताल मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले गया, मस्जिद अक्सा से फिर सिदरतुल मुंतहा तक तमाम आसमानों की सैर हुई। हमें इन कैफियात के बारे में इल्म नहीं है, लेकिन बहरहाल बयान हुआ है तमाम आसमानों की सैर हुई, सिदरतुल मुंतहा से आगे गए, वहां पर गए जहां हजरत जिब्राइल नहीं जा सकते हैं। आप तसव्वुर करें कि अब किस मेराज से मुतअल्लिक गुफ्तगू हो रही। तौहीद कहां है? तौहीद इस आयत में तौहीद किधर है? क्या कहा कि मस्जिदुल हराम से मस्जिद अक्सा, मस्जिद अक्सा से फिर वही सैर सारी, और फिर इतने करीब हो गए फकाना काबा कौसैन और अदना के कमानों, दो कमानों से कमतर फासला रहा। फरमाया ये जितना कुछ आपके जहन में आया ना, ये सारे का सारा इबारत है कुर्ब मकानी से, कि एक मकान से निकले दूसरे में गए, दूसरे से निकले तीसरे में गए, फिर खुदा के इतने करीब हो गए कि जितनी दो कमाने करीब हो सकती हैं या इससे भी कम। खुदा ने इसी कुर्ब मकानी को जहनों से निकालने के लिए क्या कहा? कहा सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही, पाक है वो परवरदिगार जो अपने अब्द को मेराज पे लेके गया। यानी सोचना भी ना कि ये जिस्मानी कुर्ब है, रूहानी कुर्ब की मेराज हो रही है। सुभान अल्लज़ी मोहम्मद। हाँ, मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक, हाँ एक ही रात में सफर हुआ और उसी बदन मुबारक के साथ हुआ। और खैर बहरहाल इख्तिलाफी एक मसला है, बहुत से उलमा कायल हैं कि जिस्मानी भी थी ये मेराज, फकत रूहानी नहीं थी। बहरहाल इस वक्त उस तखस्सुसी बहस से कुछ लेना देना नहीं, लेकिन एक दुरूद पढ़ दें मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का। लेकिन ये अर्ज करना चाहता हूं के मंजिलत क्या थी, वहां पर भी उबूदियत की जिक्र हुई। खुदावंद मुताल की मारिफत इस कदर बुलंद थी इन हस्तियों की कि इनके और खुदा के दरमियान कोई वास्ता नहीं था। यानी ऐसा नहीं है कि किसी ने मारिफत खुदा अता करनी है, नहीं, खुद खुदा से मुस्तकीमन लेनी है, खुद खुदा से। हमारे उस्ताद कहा करते थे
कि अगर इनके और खुदा के दरमियान में कोई वास्ता होता, तवज्जो, अगर किसी ने मारिफत खुदा से लेकर इन्हें देनी होती, फिर इमाम वो होता। भाई वो जो इनकी भी इमामत कर रहा है, फिर उसी का हक है सबका इमाम होना। नहीं, कोई वास्ता ही नहीं है। खुदा वंदे मुताल से जो इल्म भी हासिल हुआ, क्या वो कौन सा इल्म लदुन्नी, खुद खुदा ही के पास से मिला है। क्या दलील है? आइम्मा अलैहिस्सलाम दुआओं में कहते नजर आते हैं, या मन दल्ला अला जाते ही बेजाते, ए वो जिसकी जात पे दलील कुछ और नहीं, खुद उसी की जात है। उसकी जात पे दलील कुछ और नहीं है। देखिए, अहले बैत अलैहिस्सलाम मुख्तलिफ दलीलें तौहीद पर उनसे सादिर हुई हैं, मुख्तलिफ दरजात की। मसलन अगर किसी ने आके पूछा खुदा को कैसे पहचाना, तो कहा आरिफ तो रब्बी बेफस्खिल अजाइम व नक्ज़िल हिमम, मैंने खुदा को इरादों के टूटने से पहचाना, हिम्मतों के टूटने से पहचाना। खूब, ये एक शख्स है जिसने आके पूछा कि भाई कैसा पहचाना, तो कहा इरादों के टूटने से। किसी और ने कहा कि कभी खुदा की देख के इबादत की है, तो कहा कभी भी अनदेखे इबादत नहीं की है, ये एक और दर्जे की इबादत है। वहां पर इरादों का टूटना दलील है खुदा के वजूद पे, यहां पर कोई चीज दलील नहीं है खुदा के वजूद पे, खुद उसका शुहूद कर रहे हैं दिल की आंखों से, ईमान की आंखों से। तो हुआ क्या, दो मुख्तलिफ दलीलें क्यों दी? इसलिए कि आइम्मा अलैहिस्सलाम ने अपने दर्जे के मुताबिक हमें दलीलें नहीं देनी थी सारी, हमें देखकर दलीलें देनी थी। जिस दर्जे पर हम खड़े हैं उसी दर्जे की दलील दे देंगे। अगर खुद से तन्हाई में खुदा से बात कर रहे हो, तो फिर यही कहते नजर आएंगे कि या मन दल्ला लगाते ही बेजाते, ऐ वो जिस पर दलील खुद वो ही है, कोई मफहूम अकली उस पर दलील नहीं है, खुद उसकी जात उस पर दलील है। या और मकामात पर क्या फरमाया, कहा अल गैर कमिन ज़ुहूर मा लैसा लक, खुदाया क्या तुझसे ज्यादा जाहिर और कोई चीज है ताइन के वो तुझ पे दलील बन जाए? नहीं, तुझसे ज्यादा इस दुनिया में कोई चीज आया नहीं है, तुझसे ज्यादा शदीद वजूद ही किसी का नहीं है, तो फिर वो कैसे तुझ पे दलील बनेगा? कोई चीज तुझ पे दलील नहीं, तू खुद अपने वजूद पे दलील है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जुमले। आगे बढ़ के कहा आमियत ऐनन ला तरा कर रकीबा, खुदाया वो आंख अंधी है जो तुझे नहीं देख सकती, वो आंख अंधी है जो तुझे नहीं देख सकती। मालूम हुआ, बता रहे हैं कि कशफ शुहूद की मनाजिल पे हैं, खुदावंद मुताल की मारिफत हुसूली नहीं है। लेकिन हम लोगों की इब्तिदा मैंने कहा था कि इसी मारिफत हुसूली से होती है। फिर अगर नेक काम करते रहें, गुनाहों से बचते रहें, तो दिल की आंखें रोशन हो जाएं और फिर उस नूर को दर्क कर सके। एक ये बहरहाल अहम है, इसको ना अहम ना समझिएगा। आम तौर से हम लोग इसी दलीलों के जरिए से, ये जो मारिफत हुसूली, एक दूसरे तक दलील पहुंचाना, इसी के जरिए से खुदावंद मुताल के बारे में बात करते हैं। एक ग्रोह आया, यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर्स का एथिस्ट थे, मुलहिद थे, आ गए हसन अली नखुदकी के पास, जो मुझे याद है उनके पास आया, खुदा रहमत करे उन पर, बहुत बुजुर्ग आरिफ, बहुत बड़े वली खुदा। उनके पास आया तो उनसे आके बहस व मुबहसा हुआ। वो कह कायल थे कि हिस के जरिए से खुदा दर्क नहीं होता, लिहाजा खुदा के वजूद पर कोई दलील नहीं है। जब उन्होंने काने करने की कोशिश की और ना हुए, तो एक मरतबा अपने बेटे से कहा कि जाओ जरा पानी का एक तश्त ले आओ। वो बेटा पानी का तश्त ला रहा था, अभी लाया नहीं था, रस्ते में था, तो कहा कि हाथों से छोड़ दो। उसने कहा बाबा अगर ये मैंने तश्त छोड़ दिया, नीचे गिर जाएगा, सब जगह गीली हो जाएगी। कहा मैं कह रहा हूं छोड़ दो। जब छोड़ा तो तश्त हवा में मुअल्लक हो गया। हवा में मुअल्लक हुआ तो उन्होंने कहा बताओ इसे किसने उठा रखा है, क्या तुम हाथ लगा सकते हो उसे, क्या देख सकते हो, क्या सुन सकते हो, क्या जुबान से चख सकते हो, क्या सूंघ सकते हो? तुम्हारी हिस्सों की इदराक में ना आना
दलील नहीं है कि कोई नहीं है जिसने उठा रखा है। तुम्हारी हिस्से इसे नहीं दर्क कर सकती, इनकार क्यों कर रहे हो? इन औलिया अल्लाह का एहसान है, ऐसी ऐसी अदिल्ला। बहरहाल ये शाज़ो नादिर इस तरह से होता है, सबके साथ ऐसा नहीं होता है। औलिया अल्लाह की अपनी मसलहतें हैं कहां पर ऐसी करामत जाहिर करें। हमारा ताल्लुक उन्हीं दलीलों से है जो किताबों में मजकूर है। और किसने पहुंचाई है इनमें से बहुत सी अदिल्ला? मैंने कहा कि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ही का सदका है कि हम तक ये बातें पहुंची। अहले बैत और बाकी लोग एक ही तरह के नहीं थे, खुदा ने इन्हें नूरानी बना के खल किया है। खुदा ने इनके ऊपर बशरियत का लिबादा जरूर ओढ़ाया है लेकिन हकीकत नूरानिया रखते हैं। और हमारे दादा फरमाया करते थे इनका बशरियत के लिबादे में आना इसलिए जरूरी था कि अगर अपने नूरानी हुलिये में आते तो कोई देख ही नहीं सकता था इन्हें। ताकत ही नहीं थी किसी की के देख ही नहीं सकता था। फिर किस तरह से इनसे ताल्लुक पैदा करता, देख ही ना पाता। लिहाजा इनका, मैंने उस दिन अर्ज किया था कि यासूबुल मुमिनीन है, यानी क्या? यानी शहद की मक्खी की मलका जैसी। शहद की मक्खी शहद ही की मक्खी है लेकिन शहद की मक्खी नहीं है भाई, वो है शहद ही की मक्खी लेकिन बाकी मक्खियों से मुख्तलिफ है। बाकी मक्खियों को इसकी खिदमत के लिए बनाया गया है इसकी। तो अहले बैत भी इसी तरह है, बशर लेकिन नूरानी, नूर है इनकी हकीकत। आयत क्या कहती है? इन्नमा युरीदुल्लाह। मैं सारी आयत की तफसीर या उससे मुतालिक गुफ्तगू नहीं करूंगा, सिर्फ एक लफ्ज तहारत से मुतालिक गुफ्तगू करूंगा कि हमारे मौजू से भी मरबूत है। इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिब अनकुम रिज्सा अहलल बैत वयुताहिरकुम तत्हीरा। इस तहारत का मतलब क्या होता है? उस रिज्स का मतलब क्या होता है? रिज्स का मतलब यह होता है, अगर रिज्स मादी चीजों से मुतालिक हो तो ऐसी चीजें जिनसे इंसान का नफ्स तनफुर हासिल करे। मसलन यही जो जिंदगी में आप देखते हैं मुख्तलिफ ऐसी चीजें हैं, कूड़ा और ये बहरहाल गटर में मौजूद चीजें नफ्स को अच्छी नहीं लगती हैं, ये मादी चीजें हैं लेकिन नफ्स इनसे तनफुर पैदा करता है। किसी को भी पसंद नहीं है ये चीजें मादी चीजों में। मानवी चीजें अगर हो तो कुफर है जिससे इंसान, अगर फितरत पाक हो, फितरत सालिम हो, तवज्जो, कुफर है जिससे इंसान भागता है, निफाक है जिससे भागता है, शिर्क है जिससे भागता है, तनफुर होता है उसे। पाकीजगी बयान हुई है लेकिन अजीब तौर है खुदावंद मुताल का, जो एहतमाम अहले बैत के लिए है किसी के लिए नहीं है। देखिए तहारत का जिक्र फकत अहले बैत के लिए नहीं आया है, और भी लोगों के लिए आया है। कहा इन्नल्लाह अस्तफा की व तहरा की व अस्तफा की आला ने साइल आलम, ए हजरत मरियम हमने आपको चुन लिया है, इख्तियार कर लिया है, आपको पाकीजा किया है, आपको इख्तियार किया है। दोबारा दोहराया, कहा किस पर? तमाम औरतों पर, आपके जमाने की तमाम औरतें हैं, आपके जमाने की तमाम औरतें हैं। हजरत मरियम वो हैं जिन्हें तमाम औरतों पर फजीलत हासिल थी उनके जमाने की। हमारी आकाजादी वो है जो सैयदाए निसाए आलमीन नहीं है फकत, सैयदाए निसाए अहले जन्ना है, खुद जनाब मरियम की सैयदा है। मालूम हुआ? मालूम हुआ इनकी सियादत तमाम जमानों की औरतों पर है, फकत अपने जमाने की नहीं, जनाब सैयदा सलाम, तमाम जमाने की औरतों, सैयदा निसा अहले जन्ना है। खूब और जगहों पर भी कहा तहारत का जिक्र किया, नबी से कहा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से हमने आपको तहारत दी है, इन्नी मुतवफ़ी का वराफ़ुका, मैं आपको तवफ़ी करूँगा और आपको बुलंद करूँगा और हमने आपको तहारत दी। वहाँ पर भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुए हैं। खूब, लेकिन अजीब ये है कि इस आयत तहारत में, इस आयत तत्हीर में खुदा ने कहा है कि इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्स अहलल बैत वयुताहिरकुम,
ये कह के रुक नहीं गया है। कहा वयुताहिरा कुम तत्हीरा। खुदाया जब बाकियों की तहारत का जिक्र किया था तो वहां पर तो तत्हीरा नहीं कहा था, ये यहां पर तहारत का जिक्र करने के बाद तत्हीरा क्यों कहा है? अरबी जुबान में इसको क्या कहते हैं, इस लफ्ज तत्हीरा को, इसके एराब क्या है? मफूले मुतलक वाले। अरबी जुबान जो जानते हैं, मफूले मुतलक का काम क्या है अगर इस तरह से जिक्र हो? इसका काम यह है कि मतलब में शिद्दत पैदा करे, मतलब में ताकीद पैदा करे। यानी हमने आपको तहारतें दी हैं जैसा कि तहारतों का हक था, तहारतें दी हैं लेकिन उस तरह जिस तरह से तहारतों का हक था। मैं कहूं खुदाया इसका मतलब भी तो बतलाइए, तहारतों का हक क्या था? तहारतें दी लेकिन उस तरह जैसा कि हक था। तो दो एहतमाल हैं, हमारे दादा ने भी फरमाया और एक आरिफ हैं बहुत बुजुर्ग, उनकी इबारतें भी मैंने देखी। फरमाया देखिए खुदावंद मुताल जब कुछ देता है, तत्हीर का फाइल कौन है? किसने तहारत देनी है? किसी इंसान ने तो नहीं देनी। इरादा कौन सा है? इन्नमा युरीदुल्लाह, उसे कहते हैं इरादा तकवीनी। इरादा तकवीनी यानी जहां फेल खुदावंद मुताल ने खुद अंजाम देना। एक होता है इरादा तशरीई। इरादा तशरीई मसलन खुदा कहता है, मसलन कहे अगर अना उरीदु अन तुसल्ली, मैं चाहता हूं तुम नमाज पढ़ो। यहां पर लफ्ज इरादा है लेकिन यह कौन सा इरादा है? इरादा तशरीई यानी शरीयत का एक हुक्म आया है, वहां पर क्या करना होता है? वहां फेल खुदा ने अंजाम नहीं देना, अब्द ने अंजाम देना है। चाहे तो अंजाम दे, चाहे तो अंजाम ना दे, यानी तखल्लुफ मुमकिन है। खुदा चाहता होगा ये नमाज पढ़े लेकिन मुमकिन है कि ना पढ़े। यह है इरादा तशरीई। इरादा तकवीनी उसे कहते हैं जहां फेल अब्द ने अंजाम नहीं देना, खुद खुदा ने अंजाम देना है। जब फेल ही खुदा ने अंजाम देना हो तो कैसे मुमकिन है कि वुकू पजीर ना हो जाए? फिर वुकू पजीर होना उसका हतमी है, इसलिए कि फेल खुद खुदा ने देना। खुद जब खुदावंद मुताल कोई फेल अंजाम दे रहा हो और किसी को कुछ दे रहा हो, किसी को तहारत मसलन दे रहा, तो मैं खुदा से पूछूंगा खुदाया ये तहारत कैसे देता है? कहा कमा हक हूं तहारत दे। खुदाया ये तहारत कैसे देता है? शायद जवाब मिले मैं उसको देखता हूं जिसको देना हो, जितनी उसकी सरफियत होती है उतना ही उसे अता करता हूं। जहां जरफियत औज पर हो वहां तहारत भी औज पर होंगी। बस खुदा ने कहा यू ताहिरा कुम तत्हीरा, यानी ऐसी इस्तेहकाक है आपका कि औज पे आपको ये तहारत दी। दूसरा मतलब नहीं, ये नहीं। फिर क्या है? कहा कि यू ताहिरा हुम तत्हीरा का मतलब ये है कि खुदा अपनी कुदरत कामिला से, पहले मतलब में तरफ मुकाबल का जर्फ देखना था, इस मतलब में अपनी कुदरत के मुताबिक अता करना है। खुदा की जितनी कुदरत है उतनी ही तहारत आता हूं, लेकिन वाजे है कि मतलब उसी तरफ लौट जाएगा, यानी वुसअतें आता होंगी और तहारतें आता हूं। दुरूद पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद तो अब अगर इस एक आयत की तरफ तवज्जो करें तो क्या नजर आएगा? नजर आएगा तमाम तर कमालात इस एक आयत के अंदर खुदा ने रख दिए हैं। कहा आपको ऐसी तहारत देनी है, खुदा ने इस एक आयत में रख दी। बहरहाल बहुत बुलंद दर्जे की फजीलत है, हर जगह पर अहले बैत अलैहिस्सलाम ने अपनी मुअर्रफी करवाई तो ये कह के मुअर्रफी करवाई, हम अहले बैत नबूवत हैं, खुदा ने हमें ऐसे घराने में पैदा किया है। यानी खुदा ने हमें नबुव्वत के घर में पैदा किया है, नबुव्वत के घर में। मैं पहले चूंकि अर्ज कर चुका हूं एक मरतबा, अना मदीनतुल इल्म वालियुन बाबुहा के बाब में,
लिहाजा दोहराऊंगा नहीं, एक दुरूद पढ़ दें, मोहम्मद आले मोहम्मद। खैर, ऐसी अजीम शख्सियात हैं। खुदा का कानून है जब इस तरह से अजमतें हों, इम्तिहान भी इसी तरह से होंगे। खुदा वंदे मुताल का कानून है, अजमतें जितनी ज्यादा हों उतने ही अजीम इम्तिहान होंगे। रसूल खुदा की अजमत सबसे ज्यादा थी, इम्तिहानात भी सबसे ज्यादा थे। कहा मा ऊजियन नबी मिसलो मा ऊजी तो, मिसल मा ऊजी तो, जिस तरह से मुझे अजियत हुई है किसी नबी को अजियत नहीं हुई। अगर रसूल की अजियत उनकी जाहिरी जिंदगी तक महदूद होती तो हम समझ ना पाते, लेकिन अगर समझ में आ जाए कि रसूल के नवासे के गर्दन पे छुरी चलाना रसूल को अजियत देना, तो समझ आ जाएगी कि रसूल से ज्यादा किसी को अजियत नहीं हुई। अगर समझ आ जाए कि जिस वक्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे मजालिम ढाए जा रहे थे तो ये वही है जिसे कह रहे थे हुसैन मिन्नी व अना मिन्हु, समझ आ जाएगी कि रसूल खुदा अजियत में थे। हजरत उम्मे सलमा ने ख्वाब देखा, देखा रसूल ने आस्तीने चढ़ाई हुई हैं, गिरेबान खुला है, अमामा नहीं है, बाल बिखरे हैं, अजियत में थे तो देखा ना। लिहाजा इम्तिहानात भी नहायत बुलंद दर्जे के इम्तिहानात। हुजूर का इम्तिहान है कि उनके नवासे को इस तरह से शहीद किया जाए। जिक्र करना चाहता हूं एक ऐसे इम्तिहान के बारे में कि इस इम्तिहान के बारे में जो इबारतें मैंने मक्तल में देखी कहीं नजर नहीं आई। हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने भेजा, मैंने कहीं नहीं देखा कि इतना रोए हों कि बेहोश हो गए हों। हजरत अली अकबर को भेजा, हां बहुत सख्त था, मौत के करीब थे, लेकिन कहीं नहीं देखा इतना रोए हों कि बेहोश हो गए। ना जाने कासिम किस हस्ती का नाम है, अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। जिस वक्त इजाजत लेने आए मैंने मक्तल के जुमले देखे, गले रख के इतना रोए कि बेहोश हो गए। अगर कोई बेहोश हो जाए उसे होश में कैसे लाते हैं, पानी के छींटों से ना। मैं कुर्बान हो जाऊं हुसैन पर। किस तरह का इम्तिहान है, देखिए हजरत कासिम की शान देखिए। शायद 13 या 15 बरस के हैं, अरब के बड़े बड़े सूरमा एक खैमे में जमा है। पूछे कौन है, जुहैर बिन कैन। पूछे कौन है, मुस्लिम इब्ने औसजा। पूछे और कौन है, अली अकबर। पूछे और कौन है, सिफीन की जंग में मारके दिखाने वाले अब्बास। सब एक खैमे में बैठे हैं, एक छोटा सा जवान लड़का भी जो जाहिरी तौर पे छोटा महसूस होता उसी खैमे में बैठा है। इमाम हुसैन कह रहे हैं कल तुम सब ने शहीद हो जाना है। एक एक को जगह दिखा रहे हैं उसकी, तुम्हारा ये मकाम है, तुम्हारा ये मकाम है। इस छोटे से बच्चे को बेताबी है शायद, अच्छा अच्छा शहीदों में मेरा नाम भी है या नहीं, कहीं मुझे छोटा समझकर शहादत से महरूम न कर देना। एक मर्तबा हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हमारे लिए कासिम की मारिफत का सामान बांधा। क्या कहा, कासिम कैफा इंदकल मौत, कासिम तुम्हें मौत कैसी लगती है। असल हुसैन जो आपके दिफा में आए शहद से ज्यादा मीठी है, जो खुदा की राह में आए शहद से ज्यादा मीठी है। मौत की ऐसी तारीफ कोई बड़े से बड़ा फलसफी ना कर सका। हजरत कासिम ने बताया, इमाम हुसैन ने कहा हां कासिम आप भी शहीद हो जाएंगे। आप क्या, बाजुलमा ने कहा, फरमाया आप क्या मेरा अली असगर भी मारा जाए। एक मरतबा कासिम को जलाल आया, मौला
अली असगर तो छोटे हैं, ये जालिम हमारे खैमों में आ जाएंगे। मैं कहूंगा मौला आप अभी बहुत छोटे से उनमें थे जाहिरी तौर से, 13 या 15 बरस के, गैरत इतनी ज्यादा हो तसव्वुर नहीं कर सकते, ना महरम खैमों में आ जाए। जरा सोचिए सैयद सज्जाद, बगैर चादर के बहने और फुफियां बाजार शाम से गुजर रहे होंगे। मैं कहूंगा कासिम आप तसव्वुर नहीं कर पा रहे, लेकिन असर आशूर के बाद ये जालिम पैदल नहीं घोड़ों पे सवार दाखिल हो जाए। हाथों से नहीं नेजों से चादरें उठा। अज्रुकुम अल्लाह। मौला ने कहा कासिम तुम भी शहीद हो जाओगे, खुश हो गए होंगे। आशूर का दिन आया, देख रहे थे एक के बाद दूसरा जा रहा है, शायद देखो मेरा बड़ा भाई अली अकबर चला गया, मैं कब जाऊंगा, कहीं ऐसा ना हो न जा सकूं। चचा के पास आते हैं, मैंने अजीब जुमले देखे, चचा से कहते हैं मुझे जाने दीजिए, शायद हुसैन को कासिम की शक्ल देख के हसन याद आते थे, सोचते होंगे मेरा भाई ना सही उसका बेटा तो मेरे साथ है, इजाजत नहीं दे रहे हैं। हजरत कासिम कभी पांव पे बोसे देते हैं, कभी हाथों पे बोसे देते हैं। चचा मुझे जाने दो, चचा मुझे भी जाने दो, इमाम इजाजत नहीं दे रहे। एक मरतबा खेमे में आए, अपने घुटनों पे सर रख लिया, शायद अपने आप से बातें कर रहे हो, ये कैसा वक्त है मेरा चचा इजाजत नहीं देता। एक मरतबा याद आया, मेरा बाबा जब बिस्तर पे था आखिरी सांसें थी, जिगर कट कर करके बाहर गिरता था। एक मरतबा बुलाया कासिम को मेरे पास लाओ, मैं गया मुझे सीने से लगाया, एक तहरीर लिखी हुई थी, कासिम ये अपने पास संभाल के रखना जब कभी मुसीबत का वक्त हो, इसे खोल लेना, इससे ज्यादा मुसीबत का वक्त क्या होगा। मेरे चचा का बेटा चला गया, कहीं मैं अकेला ना रह जाऊं, चचा पे पानी बंद है। एक मरतबा तावीज खोला, तहरीर पड़ी, क्या लिखा था, इमाम हसन कह रहे थे कासिम मेरा भाई करबला में होगा, उसकी नुसरत से पीछे ना हट जाना। एक मरतबा खत लिया, इमाम हुसैन के पास आए, शायद भाई की तहरीर देखी हो, आंखों से लगाई हो, गिरिया किया हो, हाय मेरा भाई, अरे जाते जाते मेरे बारे में सोच रहे हो। अज्रुकुम अल्लाह। एक मरतबा इजाजत दी, कासिम के सर पे खुद अमामा बांधा होगा, छोटे थे जिरा इतनी छोटी नहीं थी कोई भी, खुद कमर बंद बांधा, तैयार किया, एक मरतबा रवाना किया, रवाना करते करते एक मरतबा गिरेबान में हाथ डाला, गिरेबान को चाक किया, उलमा ने कहा ये निशानी थी, ये बच्चा यतीम है। अज्रुकुम अल्लाह। मैदान में आए, रावी कहता मैंने देखा चांद सा चेहरा खेमे से बाहर निकला, उसके बाएं पांव का तस्मा बंधा हुआ नहीं था। एक मरतबा जंग करते करते किसी ने पुश से नेजा मारा, कासिम जमीने करबला पे गिरे, गिरते गिरते आवाज दी चचा, हुसैन उकाब की तरह से लपके, फौजों ने हुसैन को आते देखा, दौड़ना शुरू किया, कासिम का लाश पामाल हुआ, गुबार छटी, हुसैन पहुंचे क्या देखा, खाके करबला पे
मेरे लिए बड़ा सख्त है, तो मुझे आवाज दे, लाश को सीने से लगाया, खेमे की तरफ चलना शुरू किया। रावी कहता है मैंने देखा